दोस्तों, आज हम बनाएंगे चटपटी मसालेदार मूंग दाल की भुजिया, जिसे आपने शादी ब्याह में कई बार खाया होगा। आज वही भुजिया हम घर पर बनाएंगे और बिल्कुल हलवाई वाली ट्रिक से, जिससे भुजिया का वही सेम टू सेम टेस्ट आएगा। तो आप भी बारिश में कुछ हटकर और नया चटपटा स्नैक्स ट्राई करना चाहते हैं तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर देखें। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, मैं राशि की मम्मा स्वाद चौक में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं आज की इस स्पेशल रेसिपी को हमें कैसे बनाना है। आज की रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे 2 कप मूंग की दाल ली है, जिसे अच्छे से हमें वॉश करना है और 2 घंटे भिगोने के लिए रख देना है। जब दाल सॉफ्ट हो जाएगी उसके बाद इसका सारा पानी ड्रेन करेंगे और अब इसे हम ग्राइंड करेंगे। आपको यहाँ ध्यान रखना है, इसका पानी बिल्कुल सेपरेट कर देना है, उसके बाद ही ग्राइंड करना है। और ग्राइंड करते टाइम भी हमें पानी का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। यदि बाई चांस आपको लगे तो 1 से 2 चम्मच इसमें पानी डाल सकते हैं। और पीसते टाइम इसे हमें दरदरा पीसना है, बिल्कुल स्मूथ इसका टेक्सचर हमें नहीं रखना है। सारी दाल को हम पीस लेंगे। दाल में हम यहाँ पे थोड़ा सा टेस्ट इन्हेंस करने के लिए 3 से 4 हरी मिर्च डाल देंगे। साथ ही मैंने डाला है 1 इंच अदरक का टुकड़ा। इनको भी हमें दाल के साथ ही ग्राइंड कर लेना है। सारी दाल को हमने पीस लिया है और इसका टेक्सचर मैं आपको बता देती हूँ। इस तरह का दरदरा टेक्सचर हमें इसका रखना है, बिल्कुल स्मूथ बिल्कुल भी नहीं करना है। दाल को हमें एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। यहाँ दाल को पीसते टाइम मैंने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। बहुत ही आसानी से दाल बिना पानी के भी पीस जाती है। दाल को तो हमने पीस लिया है। अब एक बार हम इसे साइड में रख देते हैं और इसके लिए एक चटपटा सा मसाला बना के तैयार करते हैं। मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 1 बड़ा चम्मच सौंफ, साथ ही हम लेंगे 2 चम्मच साबुत धनिया, 1 चम्मच जीरा लेंगे और 10 से 15 काली मिर्च लेंगे। 3-4 मैंने यहाँ पे लौंग भी डाली है। अब सभी खड़े मसालों को हमें स्लो मीडियम फ्लेम पे 1 से 2 मिनट तक ड्राई रोस्ट करना है, जिससे इनका नेचुरल ऑयल रिलीज होगा और इनकी बहुत ही अच्छी खुशबू हमारी भुजिया के अंदर आएगी। 1 मिनट भूनने के बाद इसमें हम 1 चम्मच अजवाइन भी डाल देंगे। अजवाइन हमें थोड़ा सा रुक के डालनी है, क्योंकि अजवाइन यदि ज़्यादा भून जाती है तो उसमें कड़वाहट आ जाती है। अब सभी को हमें फिर से भून लेना है। भूनने के बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसे ठंडा करेंगे। ठंडा करने के बाद इसे हमें दरदरा पीस लेना है। मसालों को हमने ग्राइंड कर लिया है। मैं इसका टेक्सचर आपको बता देती हूँ। इस तरीके से हमें दरदरा ही इन्हें पीसना है। अब इस मसाले को हमें, जो हमने दाल ग्राइंड की थी उसके अंदर डाल देना है। यही मसाला आज की रेसिपी का खास इंग्रेडिएंट है, जिससे हमारी भुजिया बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनेगी। और इसके बाद इसमें हमें डालना है 2 बड़े चम्मच बेसन। बेसन से हमारी भुजिया का टेक्सचर बहुत सॉफ्ट बनेगा और दाल से उसमें क्रिस्पीनेस आएगी। तो बेसन आपको ज़रूर से डालना है। 1 चम्मच हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल देंगे। लाल मिर्च हमें कुटी हुई लेनी है, और यदि आपके पास कुटी हुई लाल मिर्च ना हो तो आप जब खड़े मसाले भुने उस टाइम साबुत लाल मिर्च को भून लें और उन्हें भी दरदरा पीस लें। आधा चम्मच इसमें हम रेगुलर नमक डालेंगे और भुजिया को एक चटपटा सा टेस्ट देने के लिए आधा चम्मच काला नमक डालेंगे। आधी चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डाली है, और इसका अच्छा सा कलर लेने के लिए हम इसमें 1 चम्मच काश्मीरी मिर्च भी डालेंगे, क्योंकि ये वाली भुजिया थोड़े से कलर में रेड सी बनती है, तो इसे हमें कश्मीरी मिर्च कलर डाल के इसका कलर रेड करना है। आधा चम्मच इसमें हम हींग डालेंगे, जिससे इसका स्वाद बढ़ेगा और डाइजेशन में भी हेल्प मिलेगी। 1 बड़ी चम्मच इसमें हम कसूरी मेथी डालेंगे। साथ ही इसमें अब हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया हमें अच्छी क्वांटिटी में डालना है। सभी को एक बार मिक्स करेंगे, और मिक्स करने के बाद इसके अंदर हमें डालना है 2 चम्मच तेल। तेल को हमें थोड़ा सा गर्म करके लेना है, इससे भुजिया के अंदर क्रिस्पीनेस आएगी। और मिक्स करने के बाद इसमें हमें डाल देना है 2 पिंच यानी कि 2 चुटकी जितना मीठा सोडा। इससे अंदर से भुजिया बहुत सॉफ्ट बनेगी। सभी को अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे अब हमें मिक्सचर को 3 से 4 मिनट तक एक ही डायरेक्शन में फेंटना है। इससे अंदर से भुजिया का सॉफ्टनेस और बाहर से क्रिस्पीनेस वाला टेक्सचर आएगा। दोस्तों, मेरी यहाँ आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और यदि नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप आसान रेसिपी को देख सकें और उन्हें बना सकें। मिक्सचर को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से फेंट लिया है और मिक्सचर हमारा काफ़ी लाइट हो गया है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। आज की भुजिया को हमें बड़े वाले झारे से बनाना है। यहाँ मैंने बड़ा वाला झारा लिया है, आसानी से मार्केट में मिल जाता है, और ये वाली भुजिया इसी झारे से बनाई जाती है।
गैस पर हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया है और तेल जब अच्छा सा गरम हो जाएगा उसके बाद हमें झारे के ऊपर मिक्सचर डालना है और हथेली से रगड़ते हुए भुजिया को तेल के अंदर डाल देना है। इससे मोटी मोटी भुजिया तेल के अंदर गिरेंगी और यही बिल्कुल वही टेक्सचर आएगा जो हलवाई बनाते हैं। यहाँ आपको ध्यान रखना है, तेल बिल्कुल गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम तेज होना चाहिए। और जब सारी भुजिया एक बार में डल जाएंगी उसके बाद हमें इसे झारे से या चम्मच की सहायता से थोड़ा सा अलग अलग कर देना है। जब एक साथ हम डालते हैं तो ये थोड़ी सी ऊपर नीचे चिपक जाती है, लेकिन आपको कोई भी टेंशन नहीं लेनी है। चम्मच से जब आप इसे हिलाएंगे तो बिल्कुल सेपरेट हो जाएंगी। और भुजिया डालने के बाद गैस का फ्लेम हमें थोड़ा सा कम कर देना है। अब इसे थोड़ी सी कम फ्लेम पे हमें फ्राई करना है और लगभग 2 से 3 मिनट में फ्राई हो जाती है। फर्स्ट जो स्टार्टिंग का 1 मिनट होता है वो गैस का फ्लेम तेज़ रखना है और बाद में हमें गैस का फ्लेम कम कर देना है। इस तरीके से इसे हमें क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। भुजिया को फ्राई होते हुए करीब 2 से 3 मिनट हो गए हैं। भुजिया का अच्छा सा कलर भी आ गया है, ये क्रिस्पी हो गई है। इस स्टेज पे हम सारी भुजिया को बाहर निकाल लेंगे और दूसरे बैच की भुजिया भी हमें डाल देनी है। सारी भुजिया को हमें इसी तरह से फ्राई करना है। स्टार्टिंग के 1 मिनट में हमें गैस का फ्लेम तेज़ रखना है। तेल अच्छा सा गर्म होगा उस टाइम हमें भुजिया डालनी है और डालने के बाद गैस का फ्लेम हमें कम कर देना है। बीच में हमें इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है जिससे अच्छे से अंदर तक सिक सकें। सारी भुजिया हमने फ्राई करके तैयार कर ली है। भुजिया से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और बिल्कुल हलवाई जैसा टेक्सचर इसका आया है। स्वाद भी बिल्कुल हलवाई वाला ही बना है। और इसे सर्व कैसे किया जाता है ये भी मैं आपको बता देती हूँ। शादी ब्याह में इसे मीठी बूंदी के साथ सर्व किया जाता है। मीठी बूंदी के साथ तीखी भुजिया बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और यदि आप इसे नॉर्मली घर में बना रहे हो तो ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डालें या फिर नींबू डालें और तीखी मिर्च के साथ इसे सर्व करें, आपको खा के मज़ा ही आ जाएगा। जब भी आप भुजिया बनाएं बस कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है। दाल को हमें बिना पानी डाले ही पीसना है और खड़े मसालों को हमें ड्राई रोस्ट करके लेना है। ठंडा करने के बाद इसे दरदरा पीस के लेना है। थोड़ा सा बेसन हमें ज़रूर से डालना है। बेसन से भुजिया के अंदर सॉफ्टनेस आएगी और दाल की वजह से भुजिया बाहर से क्रिस्पी बनेगी। और लाल मिर्च इसमें हमें कुटी हुई डालनी है। और जब आप भुजिया डालें तो तेल बिल्कुल गर्म होना चाहिए। स्टार्टिंग के पहले मिनट में तेल अच्छे से गर्म होगा और उसके बाद हमें गैस का फ्लेम कम कर देना है। इन छोटे छोटे स्टेप्स को आप फॉलो करते हुए इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। आपसे पहली बार में ही बिल्कुल परफेक्ट भुजिया बनके तैयार होगी। तो आप भी इस रेसिपी को बनाइए और आपको रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से शेयर कीजिए। मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।